Here is we are gonna replace and cut the marble and take off all this and put the new stove. And this is our stove coming. Our stove is coming. Stove is coming. Finally. Here we go. This is the new stove. Alhamdulillah, finally. And it's gonna go over there. अस्सलाम वालेकुम, ये देखें, ये हमारा जो स्टोव है ये गैस रेंज था. अर्लियर वी हैव द इलेक्ट्रिक टॉप. तो ये आ तो गया था बट इसके थोड़े से पीसेस जो थे लूज थे, सो वी आर गोना रिटर्न इट. एंड वी हैव ऑर्डर्ड ऑलरेडी द फ्रिजिडेयर. ये फ्रिजिडेयर का था. अब हमने सैमसंग का ऑर्डर किया है एंड इट विल कम ऑन 20th. सो here is the TV that we ordered from the Costco because it was broken by Ibrahim. So we need a new TV. Arham, are you happy? What about Irha? I'm happy. And this is the person who broke the TV. और यहाँ पे इनका जो स्विंग है थोड़ा सा हिल गया था और ये जो है अब इसमें कंक्रीट में पेस्ट ड्रिल करके इसको फिक्स करने की कोशिश की जा रही है. राइट आरिब? Yeah. और ये जो है ओल्ड इंग्लिश पॉलिश, ये आपके फर्नीचर को प्रोटेक्ट करती है और थोड़ी सी शाइन दे देती है. इट्स नॉट द बेस्ट बट इट्स गुड इफ़ योर फर्नीचर इज़ इन अ गुड कंडीशन. एंड हियर इज़ द बिग स्क्रीन ओपनिंग एंड नाउ वी विल पुट द स्टैंड. और जनाब ये हमारा आ गया है न्यू स्टोव द फ्रॉम द सैमसंग. एंड इसकी क्वालिटी फ्रिजिडेयर के लिहाज से बहुत ही अच्छी है और इसके नॉब्स भी स्ट्रॉन्ग हैं. सो आई वुड रेकमेंड डोंट गो फॉर द फ्रिजिडेयर. आई वाज थिंकिंग फ्रिजिडेयर इज़ अ गुड कंपनी एंड द स्टोव विल बी स्टडी बट आई शोड यू दैट्स नॉट. सो द सैमसंग इज़ मेकिंग अ ग्रेट स्टोव. यहाँ पर अगर आप देखें ना तो छत जो है अगर रूफ टॉप तो वो इस तरह से शुरू करते हैं. I'll show you the procedure how they make it. यहाँ पे मैं बना रही थी पंजाबी यखनी पुलाव और इस पहले भी मैंने आपको दिखाया था. बहुत ही मज़े का बनता है. और साथ में चिकन का सालन बना रही हूँ क्योंकि ये जो स्टोव है ये उतर जाना है तो इसलिए मैं जल्दी जल्दी से कुकिंग कर रही हूँ. और ये वाला जो स्टोव है ये जो है इधर सेट होगा इंशाल्लाह. खैर करे ना जाने क्या हुआ है, तकरीबन सारी चीज़ें ही रिप्लेस करनी पड़ रही हैं. ये बच्चों का जो स्विंग है ये भी टूट गया है तो मैंने न्यू ऑर्डर किया है तो अब इसको भी सेट करना पड़ेगा. उमर कॉलेज जाने से पहले सेट करना चाह रहे हैं सारी चीज़ें. हिज क्लासेस आर गोइंग टू स्टार्ट ऑन 29th. यहाँ पे आप देखिए स्टोव जो है इलेक्ट्रिक निकल गया था और जो इलेक्ट्रिक वायर थी उसको भी डिटैच कर दिया है. एंड दिस लुक्स लाइक दिस नाउ. यहाँ पे जो फ्लोर है उसके लिए ये कुछ शीट्स हैं, ये हम इधर लगा देंगे. दे आर वेरी इजी. इफ़ यू कैन सी ही इज जस्ट पिनिंग इट ऑफ एंड जस्ट पुटिंग इट. And here is finally done moving the stove back. Yay! और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह चूल्हा जो है वो फिट हो गया है. And let's try it. Here you go. और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह मैं चाय बना रही हूँ. गैस का जो चूल्हा है वो लग चुका है और ये चाय बन रही है मेरे लिए. और ये डायरन का फैन है, इसको भी हम चेंज. This is new fan and is being assembling and my husband is assembling it. और यहाँ से अब ये वाला फ़ैन जो ओल्ड वाला था जो मैंने पहले दिखाया था वो रिमूव कर दिया है. अब हम लगाएंगे न्यू वन. और यहाँ पे हमारा फ़ैन जो है सीलिंग फ़ैन वो इंस्टॉल हो गया है एंड इट्स रियली लुकिंग ग्रेट. अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये मैंने बच्चों के स्कूल के लिए कपड़े मंगवाए हैं शीट से और उनका स्टफ़ ओके है स्पेशली ऐसे बच्चों के लिए. And these are dinosaur ones. And these are my favorite. Okay. These are my favorite. And और यहाँ पर मैं बनाने लगी हूँ ताज़ा भिंडी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. दिस इज़ सेल्फ राइजिंग क्रस्ट एंड दिस इज़ 4 चीज़ पिज़्ज़ा. और ये बहुत ही अमेजिंग है. मैं इसीलिए इसका रिव्यू शेयर कर रही हूँ. पहले मैंने इसको यूज़ किया था
और मैं दोबारा लेकर आई हूँ एंड दिस इज़ रियली बेस्ट. इट इज़ फ्रॉम लिडल एंड दिस इज़ सेल्फ राइजिंग क्रस्ट एंड इट्स अमेजिंग. आई एम ग्लूटेन इंटॉलरेंट और मेरे लिए थोड़ा सा डो बनाना मुश्किल होता है. सो समटाइम्स आई मेक एंड समटाइम्स आई बाय एंड दिस इज़ रियली रियली बेस्ट. Washing his iPhone 11. Oh my God. The baby put chocolate on it. और आज मैं बना रही थी पुलाव बिरयानी. इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा है. And this is... Hi baby. Love face.